ਕਹਾਂ ਦੇ ਯੈਸ ਬੇਟੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੋਨੋਂ ਵਾਰਤਕ ਲੇਖਾਂ ਦੇ ਲੇਖਕ ਵਿਆਮੀ ਤਾਇਆ ਔਰ ਮੁੜ ਵੇਖਿਆ ਪਿੰਡ ਵਿਆਮੀ ਤਾਇਆ ਲੇਖ ਕਿੱਸਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੁੱਬਾ ਸਿੰਘ ਮੁੜ ਵੇਖਿਆ ਪਿੰਡ ਕਿੱਸਾ ਲਿਖਿਆ ਬਲਰਾਜ ਸਾਨੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਲਿਖੋ ਇੱਕ ਪੇਜ ਤੇ ਮੁੜ ਵੇਖਿਆ ਪਿੰਡ ਲਿਖੋ ਇੱਕ ਪੇਜ ਤੇ ਲਿਖੋ ਵਿਆਮੀ ਤਾਇਆ ਨੈਕਸਟ ਸੁੱਬਾ ਸਿੰਘ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੇਖਕ ਕਰਕੇ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਿਡ ਸੁੱਬਾ ਸਿੰਘ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲੇਖਕ ਹੈ ਜੇ ਆਪਾਂ ਵਿਆਮੀ ਤਾਇਆ ਲੇਖ ਨੂੰ ਫੋਕਸ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲੇਖਕ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲੇਖਕ ਹੈ ਅਗਾਂਹ ਵਧੂ ਸੋਚ ਕੁਰਨਾਮਈ ਹਾਸ ਵਿਅੰਗ ਵਾਲਾ ਹਾਸ ਵਿਅੰਗ ਜਾਂ ਸਮਾਜਿਕ ਸਮੱਸਿਆ ਨੂੰ ਉਘਾੜਨ ਵਾਲਾ ਹਾਸ ਵਿਅੰਗ ਵਾਲਾ ਲੇਖਕ ਹੈ ਉਹਨੇ ਇਸ ਲੇਖ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਫੋਕਸ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਹਾਸ ਵਿਅੰਗ ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਰਚਨਾਵਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਹਾਸ ਵਿਅੰਗ ਵਾਲੀਆਂ ਹੀ ਲਿਖੀਆਂ ਹਨ ਨੈਕਸਟ ਵਿਆਮੀ ਤਾਇਆ ਲੇਖ ਦਾ ਮੁੱਖ ਪਾਤਰ ਮੁੱਖ ਪਾਤਰ ਯੈਸ ਬੇਟੇ ਤਾਇਆ ਮਨਸਾ ਰਾਮ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਤਾਇਆ ਮਨਸਾ ਰਾਮ ਤੁਸੀਂ ਕਰੈਕਟ ਆਪਸ਼ਨ ਚੂਜ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਪੈਲਿੰਗ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਪੈਲਿੰਗ ਆਉਣੇ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਇਜ਼ ਕਿਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੈਜੇ ਦੀ ਦਿਲ ਦੀ ਵਹਿਮ ਦੀ ਜਾਂ ਮਲੇਰੀਏ ਦੀ ਵਹਿਮ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੋਰ ਹਰ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਹਿਮ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਕਿਸਨੂੰ ਚਿੰਬੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਵਹਿਮ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਲੇਖਕ ਨੂੰ ਹੈ ਜਾਂ ਵਹਿਮੀ ਤਾਏ ਨੂੰ ਜਾਂ ਵਹਿਮੀ ਤਾਏ ਦੇ ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਨੂੰ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਲੇਖ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਦੋਂ ਲੇਖਕ ਤਾਏ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਥਰਮਾਮੀਟਰ ਉਸਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਰੋਟੀ ਹੈ ਉਸਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਫਲ ਹਨ ਥਰਮਾਮੀਟਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵਹਿਮ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਉਸੀ ਨਬਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਉਹਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਹੈ ਵਹਿਮ ਚਿੰਬੜਿਆ ਹੋਇਆ ਤਾਏ ਅਨੁਸਾਰ ਹਰੇਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਕੀ ਚਿੰਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਟੀਕੇ ਲੱਛਣ ਕੀਟਾਣੂ ਜਾਂ ਚਿੰਨ ਕੀਟਾਣੂ ਕੀ ਚਿੰਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕੀਟਾਣੂ ਚਿੰਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਦੀਪਤੀ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕੀ ਚਿੰਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਬੇਟੇ ਕੀਟਾਣੂ ਤਾਏ ਦਾ ਪੈਰ ਕਿਸੇ ਪੂਛ ਤੇ ਪੈ ਗਿਆ ਘੋੜੇ ਦੀ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਬਿੱਲੀ ਦੀ ਜਾਂ ਸੱਪ ਦੀ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੀ ਨਾਮ ਆਇਆ ਕਿਤੇ ਉਹਨੂੰ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਕਿਤੇ ਉਹ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਕਿਤੇ ਉਸਦਾ ਪੈਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਤਾਏ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਟੀਕੇ ਲਗਵਾਏ ਸਨ 14 ਟੀਕੇ ਲਗਵਾਏ ਸਨ ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਰਾ ਲੈਸਨ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਹੋ ਜਾਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਗੁੱਡ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਰਿਸਪੋਂਸ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀ ਲਿੱਧ ਤੇ ਡਿੱਗਣ ਨਾਲ ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਤਾਏ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਟੀਕਾ ਲਗਵਾਇਆ ਸੀ ਟੈਟਨਸ ਆ ਕਿਹੜਾ ਟੀਕਾ ਲਗਵਾਇਆ ਟੈਟਨਸ ਉਹ 14 ਟੀਕੇ ਲਗਵਾਏ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਪੂੰਛ ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਘੋੜੇ ਦੀ ਲਿੱਤੇ ਡਿੱਗਿਆ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਪੂੰਛ ਤੇ ਉਹਦਾ ਪੈਰ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਪੈਰ ਕਿਸੇ ਪੂੰਛ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਪੂੰਛ ਤੇ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਵਹਿਮ ਨਾਲ 14 ਟੀਕੇ ਲਗਵਾਏ ਨੈਕਸਟ
ताया शरीरों क्यों चाह है, शरीरों क्यों चाह, अरोग जा निरोग, अरोग जा निरोग इको गल है, कमजोर माड़ा या बीमार, निरोग बिल्कुल निरोग है, अरोग है वो तो उन्होंने वहम की बीमारी चिमड़ी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताया किसे दिल की हरकत बंद होने अपनी केड़ी चीज कुटन लग्या होया सी, दिल दी हरकत बंद होते किसे दी दिल दी हरकत बंद होते अपनी केड़ी चीज कुटन लग पिया, पैर हाथ सिर के वक्खी खब्बी वक्खी कुटन लग पिया, किसे दी दिल दी हरकत बंद होते की कुटन लग पिया, केड़ी वक्खी खब्बी वक्खी कुटन लग पिया है। मांदरी ने ताए नू उसका की ना होने बारे कहा, दिल पैर सिर के मुंह, मांदरी ने ताए नू उसका की ना होने बारे दसिया, यस बेटे, मांदरी ने सिर, ताए ने बकरी दे सिर ते की बनन दी गल कीती, बकरी दे सिर ते की बनन वाली गल दसी, बोलो बच्चे, ताए ने बकरी दे सिर ते की बनन दी गल कीती है, छुरियां, सिंग चाकू के छुरियां, छुरी मी तेज चाकू जड़ा होंदा है छुरी, जिदे नाल की किसे जो कोई कट्टी दा तो यूज करी दी है, छुरी तेज हुंदी है जड़ी लोहे दी बनी हुंदी है जिदी धार बड़ी तेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिंड विच ताए मनसा राम नू सारे लोग की कह के बुलांदे सन, वहमी ताया, मनसा सिंह ताया, मनसा राम ताया, वहमी ताया के ओनली ताया। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक अनुसार ताए दा जदों लेखक ने देखा तो ताए दा पिंडा क्यों जिहा सी, ठंडा, ठीक है, तत्ता ठंडा जा गरम जा ठंडा, मीन्स उन्हूं कोई बुखार नहीं सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताए ने गुआंढियां दे मुंडे नूं किवें फड़ के धोता, उसनूं उसे मूंह नूं किवें धोता, रगड़ रगड़ के साबण दे नाल, कादे नाल, साबण दे नाल, ये दो क्वेश्चन बने, कादे नाल, साबण दे नाल, किवें मूंह नूं रगड़िया, किवें मूंह नूं धोता, रगड़ रगड़ के। नेक्स्ट, किसने आके ताए कोलों मुंडे नूं छड़ाया, किसने आके, लोकां ने, गुआंढियां ने, मुंडे दे मापियां ने, गुआंढियां ने आके डांगा चुके मसा छुड़ाया, की चुके आए गुआंढी की चुके आए सन, डांगा चुके आए सन। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉक्टर ने ताए कोलो किन्ने रुपए लाए सन, किन्ने पैसे ले, जे पैसे भी आए तो तुसी की लिखोगे, 60 रुपए, 30 रुपए, 40 रुपए, 60 रुपए, 80 रुपए, 60 रुपए, किसे दी दिल दी धड़कन बंद होते ताया केड़े पासे दी बक्खी फड़ के बह जाता सी, बंदे दा दिल केड़े पासे हुंदा, फिर वो सज्जे पासे दी बक्खी फड़दा सी, इत्थे सज्जे पासे दी बक्खी आना, फिर वो उल्टा फड़दा सी, सज्जे पासे दी बक्खी फड़ के बैठ जाता, सज्जा राइट। दिल दी धड़कन, किसे दे दिल दी धड़कन बंद होते हो सज्जे पासे दी वक्खी फड़ के बैठ जांदा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखक नू, सॉरी, वहमी ताए मनसा राम नू किसी हवाड़ माड़ी लगती है,
किसी हवाड़ के दूरों भी असी तो हवाड़ भी माड़ी है, केड़े जानवर दी कुत्ते दी हवाड़ भी माड़ी लगती है। किसने किसने बकरी उत्ते छुरियां बन के वहमी तायदे मगर ला दितियां? कोई नाम आया पर्टिकुलर नाम, बोलो बेटे। पोंदू राम ने, शिंगारू होरा ने, मोहल्ले वालिया ने, गुआंढ़िया ने, शिंगारू होरा ने, शिंगारू होरा ने, शिंगारू पर्टिकुलर नेम आया। पोंदू मल तो गप्पियां का बादशाह होया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने बकरी नाल छुरियां बन के मनसा राम दे मगर लातियां, वहमी ताए दे मगर ला दितियां सी? किन्ना ने? शिंगारू होरा ने। किन्ना ने लाइया? शिंगारू होरा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताया मनसा राम नूं अंत विच केड़ा वहम लगा? सब तो अंत विच केड़ा वहम लगा, बोलो बेटे, केड़ा वहम लग्या? नो, सब तो लास्ट से बकरी द्वारा मारे जान दा, जड़ियां बकरियां उन्होंने लातिया ना छुरियां बन के, उदे द्वारा मारे जान दा वहम लग गया। बकरी द्वारा मारे जान दा। नेक्स्ट बेटे, ताए ने सारी उम्र किस नाल निभाई है? बीमारियां नाल, गुआंढ़ियां नाल, बीमार वहमां नाल, वहमां नाल, नोट करो, वहमां नाल निभाई है। कीटाणु झाड़न लई, कीटाणु झाड़न लई ताया मनसा राम की करता सी? कीटाणु झाड़न लई हाथ पैर झाड़दा सी, अद्धा अद्धा घंटा पानी पींदा रहिंदा, अद्धा अद्धा घंटा चूली करता रहिंदा, जां अद्धा अद्धा घंटा साबण मल के हाथ धोंदा रहिंदा? नोट करो, मनसा राम वहमी वहमी ताया मनसा राम कीटाणु झाड़न लई की करता रहिंदा सी? अद्धा अद्धा घंटा साबण नाल हाथ धोंदा रहिंदा, अद्धा अद्धा घंटा सिर धोंदा रहिंदा, मूंह धोंदा रहिंदा, की धोंदा रहिंदा? हाथ धोंदा रहिंदा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जुड़ी हुई भीड़ विच किसने ताया मनसा राम वाल इशारा किया? मांदरी ने, वेरी गुड। किसने इशारा किया सी? मांदरी ने। की इशारा किया सी? ये आप पहले ही कर लिया आंसर कि उसका सिर नहीं है। की इशारा किया? सिर ना होने का इशारा किया कि इस आदमी का तो सिर ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुड़ वेख्या पिंड, लेखक बलराज सानी। बलराज सानी का जन्म कित्थे होया? रावल पिंडी, जो कि अजकल कित्थे है? पाकिस्तान। ये जड़ा मुड़ वेख्या पिंड है, लेखक की कड़ी रचना चो लिया गया? मेरा पाकिस्तानी सफरनामा। ऑप्शन है मेरा रूसी सफरनामा, मेरी यात्रा, मेरी आत्मकथा, या मेरा पाकिस्तानी सफरनामा। किदे चो ले गई रचना? मेरा पाकिस्तानी सफरनामा। ये साहित्य माला बुक दे लैसन ने जिन्हां विचों तुहाडा फर्स्ट रिविजन टेस्ट होना है। मुड़ वेख्या पिंड वहमी ताया ते धनी राम चात्रिक की कविता है, विसाखी का मेला, ठीक है। तीन चैप्टर ने, सैकेंड रिविजन टेस्ट दो ही चैप्टर ने, एक है जन्मदिन कहानी और एक है भाई वीर सिंह की कविता समा। सांझी कंध कविता दे कहानी दे विचों एक दो क्वेश्चन जे होए तो आ सकते हैं, जिहड़े तुसीं जनरल जे किते होए, जिवें मुख पात्र कपूर सिंह, ठीक है। दूसरा दा चाचे दा पुत दरबार, बहुत ही ईजी वाले जिहड़े तुसीं बार बार पढ़े ने, ठीक है। वैसे वो सैकेंड टर्म का पार्ट है ना, एक दो क्वेश्चन वन मार्क जरूर आ सकते। अच्छा, लेखक कौन सी आपा किता है कहानी हा? अच्छा, दोनों कहानियां दे लेखक दस सकते हो? जन्मदिन कहानी ते सांझी कर दो, चार तो चैप्टर है, भूल भी गए।
सविंदर सिंह उपल की कहानी जन्मदिन, संतोख सिंह धीर की कहानी है सांझी कहानी। यह दो लेखक आप हुने किते है, सुब्बा सिंह का लेख केड़ा वहमी ताया ते बलराज सानी का लेख। पिछे केड़िया रह गया रचनावां, काव रचनावां। लेखक तो अच्छी तरह हो गए ना, क्योंकि लेखक ना रिलेटेड तीन चार क्वेश्चन आने ही आने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। मुड़ वेख्या पिंड वेच लेखक दे अंदर किन्ने सालां बाद अपना वतन देखन दी चाह पैदा हुई है। 40 सालां बाद, 20 सालां बाद, 30 सालां बाद, 40 के 50 सालां बाद, 40 सालां बाद की देखन दी चाह पैदा हुई बेटे? उत्सुकता पैदा हुई अपना वतन, अपना घर। उसनू उसे अंदर केड़ी चीज खिंचा पाती है? मिट्टी का मोह, वतन का प्यार। ठीक है, इन्हां विचों जिहड़ी भी ऑप्शन होएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो। लेखक अपनी जन्मभूमि क्यों जाना चाहता है? क्यों जाना चाहता है? अपना घर देखने लई, अपने बचपन दी यादां नूं ताजा करन लई। वेरी गुड, बचपन दी यादां नूं ताजा करन लई जां बचपन दे साथियों नूं मिलन लई? नहीं, पर मेन गल की है, बचपन दी यादां नूं ताजा करन लई किथे जाना चाहता है? अच्छा, उहदी जन्मभूमि कहिड़ी है? नहीं नहीं, जन्मभूमि केड़ा पिंड है? भुलोवाल, भेरा पिंड, भेरा पिंड, बकाला पिंड। केड़ा पिंड है? भेरा पिंड। भेरे पिंड जाना चाहता। भेरा पिंड की है? लेखक का की संबंध है? उसकी जन्म स्थान है जिथे उसका बचपन बीतिया है। क्लियर है बेटे? नेक्स्ट क्वेश्चन। उसके नाल उसियां यादां जुड़ियां हुई ने। भेरे पिंड नाल उसका की जुड़िया होया? उसियां यादां जुड़ियां ने। ते हुण ओह यादां किन्ने सालां बाद हिरदे विच? 40 सालां बाद। समा की है? समा की है जदों जा रहे है? समा मीन्स केड़ा ईयर है ते केड़ी तारीख है? 16 अक्टूबर 1962। 16 अक्टूबर 40 सालां बाद 16 अक्टूबर 1962 मीन्स 1962। नेक्स्ट क्वेश्चन नोट करो। एदा मतलब के जड़ा बलराज सानी है ओह देश की वंड तो काफी साल पहला इत्थे आ गया सी ते ताई 40 साल बंदे है, क्योंकि जे आपां गल करिए 1947 नूं वंड होई, 1947 नूं वंड होई है ते 1962 नूं जा रहा, वह तो थोड़ा जिहा वक्फा बनता है, 15 कु साल का वक्फा बनता, पर वह किन्ने सालों बाद जा रहा? 40 सालों बाद। एदा मतलब ओह अपनी जन्मभूमि नूं पहले ही छड़ गया सी, पर उसके माता पिता देश की वंड समेत इधर आए सन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। उसका जद्दी पिंड भी है, जे जद्दी पिंड आ जाए तो की कहोगे? भेरा ही है। चौधरी गुलाम मुहम्मद कौन सी? चौधरी गुलाम मुहम्मद नूं मिलिया तो जारो कतार रोन लग पिया। जो उन्हें बड़ी मुश्किल नाल चौधरी गुलाम मुहम्मद का घर लभिया, चौधरी गुलाम मुहम्मद नाल उहदा रिश्ता की है? लेखक का छोटा भरा है, लेखक का दादे पोतरे भरा सन दोवें, जां लेखक ने दोस्त का भरा है? दादे पोतरे भरा सन दोवें, ओह किवें कि लेखक का दादा ते चौधरी गुलाम मुहम्मद का दादा की सन? दोनों चाचे ताए दे पुत्र सन, ते इस करके रिश्ते विच की लगे? पोतरे। लेखक ते चौधरी गुलाम मुहम्मद की लगे? पोतरे। इस करके दादे पोतरे भरा सन दोवें। दोनों के दादे की सन आपस में? पर वो पाकिस्तानी च हो गए, लेखक की हो गया हिंदुस्तानी, लेखक की बन गया हिंदुस्तानी। चौधरी गुलाम मुहम्मद के पुत्र का नाम की है? पुत्र का नाम कनवर, अनवर, बोलो, नरहर,
अनवर जां सिकंदर। अच्छा सिकंदर नाम भी आया, तीन नाम आए ने सिकंदर, सिकंदर मुस्तमहीन और शाकिर। तीन दोस्तों नु नाल लेके है तेरे पिंड गया, केड़े तीन दोस्तों नु? शाकिर मुस्तमहीन ते सिकंदर, ये कौन हन दोस्त? पर जदों पूछे चौधरी गुलाम मोहम्मद दे पुत्र दा की नाम है ते जे तीन ऑप्शन ए आ जान ते ए नहीं आनी है, की है? चौधरी गुलाम मोहम्मद दा पुत्र कौन है? अनवर। उसकी उम्र कितनी है? 16 साल, 17 साल, 18 साल की 19 साल? 18 साल दा पुत्र अनवर। 18 साल दा पुत्र अनवर किसका पुत्र है? चौधरी गुलाम मोहम्मद दा पुत्र है। अनवर कौन है? इस वार्तक लेख विच अनवर किसका पुत्र है? चौधरी गुलाम मोहम्मद दा। बलराज सानी दा? चौधरी गुलाम मोहम्मद दा। नेक्स्ट, भेरे विच लेखक दी जड़ी गली सी उसी नुक्कर ते की सी? खूह सी। उन्हें खूह तो लभ पिया पर उन्हें घर लभण च मुश्किल आई। किवें लगदा सी? जिवें हुणे हुणे की होया होवे, हवाई हमला। कोई कोई इमारत ही, कोई कोई इमारत ही साबत खड़ी सी। सब कुछ की होया पिया सी, ढेरी होया पिया सी। कादे ढेर लगे हुए सन? मलबे दे ढेर लगे। मलबा समझदे हो? मलबा मीन्स जदों कोई इमारत ढा दिंदे आ तां ओह मलबा निकलदा है। इट्टां वट्टे, इट्टां वट्टे, रोड़ी मिट्टी कट्टा, सब कुछ उहनूं मलबा कहिंदे। ठीक है, मलबा किसनूं कहिंदे ने? जदों कोई इमारत ढांदे आ तां जो निकलदी है ना, जिहड़ा मसला सारा मसाला निकलदा उहनूं की कहिंदे आ? मलबा। नेक्स्ट, भेरे दा बस अड्डा किहड़े दरवाजे दे नेड़े सी? पिछोरी दरवाजे, बलोची दरवाजे, बुलंद दरवाजा? किहड़े? बलोची दरवाजे दे नेड़े सी। शब्द आया बलोची। केड़ा केड़ा दरवाजा? बलोची। बलोची दरवाजे दे नेड़े की सी? बस अड्डा। अच्छा, केड़े बस अड्डे ते सब तो पहला बस रुकनी सी? फेरे बस अड्डे ते, भुल्लोवाल दे, रावलपिंडी दे, भुल्लोवाल दे अड्डे ते किन्ना समा रुकनी सी? पौना घंटा। किन्ना समा रुकनी है? फिर लेखक ने अपनी मुश्किल की दसी है कि ओदे को किन्ना, लेखक को किन्ना समा है अपना फेरा पिंड देखने लई? किन्ना समा? 3 घंटे का समा है। ते 3 घंटे च भी पौना घंटा कित्थे जाई जाना है? बस अड्डे। ये गल नूं हजम नहीं सी हो रही। वह फिर सीधा ही किस कोल गया? बस अड्डे दे प्रबंधक कोल। अपनी मुश्किल दसी है ता बस अड्डे दे मुतजिम ने, वर्ड आया मुतजिम, उन्हें 15 मिनट ची बस तोड़ दिती। किन्ने मिनट ची? 15 मिनट ची बस तोड़ दिती। नोट करो, 15 मिनट ची बस तोड़ दिती। की समझदे होए? लेखक दी समय दी मुश्किल ने समझ होए। किन्ना समय उस कोल? 3 घंटे दा। 3 घंटे च भी कहिंदा पौना घंटा इत्थे ही जाई चला जाएगा। कित्थे? केड़े बस अड्डे? भुल्लोवाल दे। ठीक है, बस अड्डे दे प्रबंधक उहदे नाल किवें पेश आया? बड़ी ही निम्रता ते प्यार नाल। क्वेश्चन नोट करो, किवें पेश आया? निम्रता ते प्यार नाल, जिसने बस नू 15 मिनट च। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक नू याद आया जो बस विच जा रहा है कि उसकी ताई मोहल्ले दी कुछ साथ नाल किथे इशनान करन जांदी सी? केड़े दरिया? जेलम दरिया, ब्यास, सतलुज? जेलम दरिया, जो कि अजकल पाकिस्तान च है। ठीक है, देखो 5 दरियावां, 5 दरियावां की धरती हुई है पंजाब। जदों वंड हुई तां 2.5 दरिया उधर चले गए, 2.5 इधर। इधर केड़ा? सतलुज, ब्यास। ठीक है, ते अद्धा रावी, ते अद्धा रावी उधर चला गया, ते जेलम ते अटक उधर ने। किथे जांदी सी लेखक दी ताई अपने साथियों नूं लैके? केड़े दरिया ते? जेलम दरिया। केड़े दरिया दा जिक्र आया? जेलम दरिया। अच्छा, एक अनोखा मेला किथे लगदा सी? अनोखा मेला
ਇਹ ਵੀ ਲੇਖਕ ਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਬੱਸ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਭੇਰੇ ਵੱਲ ਬੱਸ ਨੱਠਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਲੇਖਕ ਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਬਚਪਨ ਦੀਆਂ ਉਸੀ ਇਮੈਜੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਲਪਨਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਅਕਸ ਪਾ ਗਈਆਂ। ਅਕਸ ਮੀਨਸ ਸਭ ਯਾਦ ਹੋ ਗਈਆਂ ਕਿ ਅਨੋਖਾ ਮੇਲਾ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, ਚਿੜੀ ਚੌਕ ਦੇ ਨੇੜੇ। ਲਿਖੋ ਬੇਟੇ, ਚਿੜੀ ਚੌਕ ਦੇ ਨੇੜੇ ਅਨੋਖਾ ਮੇਲਾ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, ਚਿੜੀ ਚੌਕ ਦੇ ਨੇੜੇ। ਜਗ੍ਹਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਿ ਜੇਲਮ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕੰਢੇ ਨਹੀਂ, ਚਿੜੀ ਚੌਕ। ਕਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਰੁੱਖੇ ਸਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ, ਲੇਖਕ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਰੁੱਖੇ ਸਨ, ਕਿਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ, ਝੰਗ ਜਾਂ ਸਰਗੋਧਾ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਭੇਰੇ ਦੇ ਰੁੱਖ ਇਲਾਕੇ ਰੁੱਖੇ ਸਨ। ਰੁੱਖੇ ਮੀਨਸ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉੱਥੇ, ਰੁੱਖ ਮੀਨਸ ਰੁੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੇ ਖਾਲੀ ਖਾਲੀ। ਕਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਰੁੱਖੇ ਸਨ, ਜਿਹੜੀ ਲੇਖਕ ਦੀ ਜਨਮ ਭੂਮੀ ਹੈ, ਭੇਰੇ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਰੁੱਖੇ ਸਨ, ਕਿਸਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜਾ ਮਹੱਲਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਸਾਨੀਆਂ ਦਾ, ਫੁਰਖਾਨ ਬਰਾਦਰੀ ਵਾਲੇ। ਨੋਟ ਕਰੋ ਬੇਟੇ, ਸਿਕੰਦਰ, ਸ਼ਾਕਿਰ ਤੇ ਮੁਸਤਮੀਨ ਕੌਣ ਹਨ, ਲੇਖਕ ਦੇ ਮਿੱਤਰ। ਗਲੀ ਦੀ ਨੁੱਕਰ ਤੇ ਖੂਹ ਦੇ ਨੇੜੇ ਕਿਸਦਾ ਘਰ ਸੀ, ਲੇਖਕ ਨੂੰ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਕਿਸਦਾ ਘਰ ਸੀ, ਚਾਚੇ ਦਾ ਘਰ ਸੀ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਤਾਏ ਦਾ, ਮਿੱਤਰ ਦਾ, ਚਾਚੇ ਦਾ ਘਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਚਾਚੇ ਦਾ ਘਰ, ਗਲੀ ਦੀ ਨੁੱਕਰ ਤੇ ਖੂਹ ਦੇ ਨੇੜੇ। ਖੂਹ ਤਾਂ ਲੱਭ ਗਿਆ ਪਰ ਘਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਭਿਆ, ਕਿਉਂ ਸਭ ਕੁਛ ਬਦਲ ਗਿਆ ਸੀ ਇੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਲੇਖਕ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਰੋ ਪਿਆ ਸੀ, ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਰੀ ਪਈ ਮਰੀ ਹੋਈ ਭੈਣ ਦੀ, ਜਦੋਂ ਉਸਨੇ ਆਪਣਾ ਘਰ ਦੇਖਿਆ, ਰਸੋਈ ਦੇਖੀ, ਤਾਂ ਉਸ ਆਪਣੇ ਰੋਣੇ ਤੇ ਕਾਬੂ ਨਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਚੀਕ ਉੱਠਿਆ, ਪੁਕਾਰ ਉੱਠਿਆ, ਰੱਬਾ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਮੈਨੂੰ ਮੋੜ ਦੇ, ਵਾਪਸ ਕਰ ਦੇ। ਉਸਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਉਸਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਬ ਖੜਾ, ਉਹ ਵੀ ਉਹਦਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸਦਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਹੜੀ ਭਾਵਨਾ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ, ਜਜ਼ਬਾਤੀ, ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਜ਼ਬਾਤੀ। ਜਜ਼ਬਾਤ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਉਹ ਕਿਸ ਨੂੰ ਉਲਾਂਭਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਤਾਏ ਨੂੰ, ਰੱਬ ਨੂੰ। ਕਿਸ ਨੂੰ ਉਲਾਂਭਾ ਦਿੰਦਾ, ਰੱਬ ਨੂੰ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਵਾਰਤਕ ਲੇਖ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੋਲ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਲੇਖਕ ਆਪਣੇ 40 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ 16 ਅਕਤੂਬਰ 1962 ਦਾ ਸਮਾਂ ਆਪਣੀ ਜਨਮ ਭੂਮੀ ਭੇਰੇ ਪਿੰਡ ਵੱਲ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਬਚਪਨ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਉਸਨੂੰ ਖਿੱਚ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ 3 ਘੰਟੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਉਹ ਬੱਸ ਰਾਹੀਂ ਜਦੋਂ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਸੀ ਕਲਪਨਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਕਸ ਪਾ ਗਈਆਂ ਕਿ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਖੇਡ ਖੇਡਦੇ ਸਨ, ਲੁੱਕਣ ਮਿੱਟੀ ਕਿਹੜੀ ਖੇਡ ਖੇਡਦੇ, ਤੇ ਤੂਤਨੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ, ਕਿਸਦੀਆਂ ਤੂਤਨੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹ ਰਾਹ ਜਾਂਦੀਆਂ ਦੇ ਸਲਵਾਰਾਂ ਦੇ ਪੌਂਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਘੁਸੇੜ ਦਿੰਦੇ, ਕਿਸਦੀਆਂ ਤੂਤਨੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ, ਕਣਕ ਦੇ ਸਿੱਟੇ, ਕਣਕ ਦੀ ਫਸਲ ਦੇ ਸਿੱਟੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਟੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਫਸਲ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਲਿਸਣ, ਜਿਹੜੀ ਕਣਕ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਟਿਆਂ ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਣਕ ਦੇ ਸਿੱਟੇ ਦੀਆਂ ਕੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸਨ। ਚਲੋ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆ ਜੇ, ਕਣਕ ਦੇ ਸਿੱਟਿਆਂ ਨੇ ਕੀ ਬਣਾਉਂਦੇ, ਤੂਤਨੀਆਂ। ਤੂਤਨੀਆਂ ਸਮਝਦੇ, ਇੱਕ ਜਣਾ ਪੜਦਾ, ਦੂਜੇ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਲਾ ਕੇ ਉਹ ਸੁਣਦਾ, ਇੱਕ ਜਣਾ ਬੋਲਦਾ, ਦੂਜਾ ਕੀ ਹੈ, ਸੁਣਦਾ। ਮੀਨਸ ਮਾਈਕ, ਝੁੱਠੀ ਮੁੱਠੀ ਦਾ ਮਾਈਕ ਜਿਹਾ ਬਣਾ ਲੈ, ਉਹਨੂੰ ਤੂਤਨੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਤੂਤਨੀ ਬੋਲਦੀ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਬੱਸ ਰਾਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੀ ਲਾਗਲੀ ਸੀਟ ਤੇ ਕੌਣ ਬੈਠਾ, ਲਾਗਲੀ ਸੀਟ ਤੇ ਕੌਣ ਬੈਠਾ, ਜਿਹੜੀ ਜੋ ਕਿ ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਬੁੱਢੀ ਔਰਤ, ਇੱਕ ਬੁੱਢੜੀ ਸੁਹਾਣੀ, ਸੁਹਾਣੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਬੁੱਢੜੀ, ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਿਸਾ ਰੂਪ ਲੱਗੀ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਬੈਠੀ ਲੱਗੀ। ਜਦੋਂ ਬੱਸ ਭੁੱਲੋਵਾਲ ਦੇ ਅੱਡੇ ਤੇ ਰੁਕੀ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ, ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਚੈਪਟਰ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਭੁੱਲੋਵਾਲ ਦੇ ਅੱਡੇ ਤੇ ਰੁਕੀ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਭੁੱਲੋਵਾਲ ਬੱਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ 1.25 ਘੰਟਾ ਰੁਕਣੀ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੀ ਵਾਟ ਤੇ ਹੈ ਭੇਰਾ ਪਿੰਡ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਥੋੜੀ ਵਾਟ ਤੇ, ਕਿੰਨੀ ਮੀਲ ਦੀ ਦੂਰੀ ਤੇ ਹੈ, 10-12 ਮੀਲ ਦੀ ਦੂਰੀ ਤੇ ਹੈ ਸਿਰਫ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਬਸ ਨਾਲ ਹੀ 10-12 ਮੀਲ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਤੇ ਭੁੱਲੋਵਾਲ ਦੇ ਅੱਡੇ ਤੇ 1.25 ਘੰਟਾ ਰੁਕ ਜਾਏਗੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਤੋਂ ਹਜ਼ਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਉਹਨੇ ਜਦੋਂ ਡਰਾਈਵਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ
कि बस पौना घंटा रुकनी है ते उहदे कोल 3 घंटे रह गए ने, तां उह बस अड्डे दे प्रबंधक कोल गया ते उहने उहनु मुश्किल नु समझिया। मुतजिम वर्ड आया, मुतजिम दा भाव बस अड्डे दा प्रबंधक। मुतजिम केड़ी भाषा दा शब्द है? उर्दू फारसी। तां जदों उह भेरे पिंड वल पहुंच गया, भेरे पिंड पहुंच के उन्हूं याद आया कि सारा कुछ बदलिया होया, कि तो सारे इलाके जड़े ने बिल्कुल बदले हुए ने। रेलवे स्टेशन तो उतर के सब तो पहला किदा मोहल्ला आंदा सी, हुण की है? सानिया दा मोहल्ला। बस अड्डा शहर दे किथे बनिया सी? अगले पासे कि पिछले पासे के विचकार? पिछले पासे। उत्थे केड़ा दरवाजा नेड़े है? हुणे आपां कीता बलोची दरवाजा। उहनूं केड़ा दरवाजा कहिंदे आ? बलोची दरवाजा। लेखक दुलंगड़े मारदा होया जदों पहुंच गया ना, दुलंगड़े में छाला मारदा होया सब तो पहला केड़ी मंडी पहुंचया? गंज मंडी वाले इलाके च पहुंच गया, गंज मंडी, क्योंकि उत्थे उन्हूं लग्या कि इत्थे मैनूं अपनी जान पछाण वाले सारे मिल जाने हन ते मैनूं अपना घर लभण च कोई मुश्किल नहीं आएगी। नैक्सट, फिर उसनूं ओ जदों उस गली ते पहुंचिया तां उहनूं याद आ गया कि गली दी नुक्कर ते की हुंदा सी? खूह दे नेड़े चाचे दा घर सी। इस तरह उसनूं अपना भेरा पिंड लभण विच बड़ी मुश्किल आई। बाकी आपां कल दी क्लास च रिवाइज करांगे बेटे, ये चैप्टर चंगी तरह रिवाइज कर लेना, रीडिंग कर लेना दोनों वार्तक ले, और कल दी क्लास च आपां अणडिठी काट टुकड़ी दी प्रैक्टिस करांगे। थैंक यू सो मच।